खुदा के बंदे मैं रो पड़ूँगा, खुदा के बंदे मैं रो पड़ूँगा अगर किसी ने दोबारा मुझसे मोहब्बतों का सवाल पूछा। अगर किसी ने दोबारा मुझसे मोहब्बतों का सवाल पूछा, ज़वाल पूछा मैं रो पड़ूँगा। मैं उसके दिल में रहा हूँ लेकिन अब उसके दिल से निकल चुका हूँ। वो अपनी राह पर चला गया है, मैं अपनी राह पर चला गया हूँ। अब इससे ज़्यादा कोई भी मुझसे सवाल पूछा मैं रो पड़ूँगा। था मेरी आँखों का जो भी तारा, था मेरी आँखों का जो भी तारा, सभी से ज़्यादा था मुझको प्यारा। था मेरी चिलमन का एक सितारा, वो कैसे मुझसे बिछड़ गया है, कमाल पूछा मैं रो पड़ूँगा। खुदारा अब भी है वो मेरी चाहत, खुदारा अब भी है वो मेरी चाहत, चाहे मुझसे बिछड़ गया है। खुदारा सुन ले कभी भी उस पर ज़वाल आया मैं रो पड़ूँगा।